Hey guys, welcome to my channel. I am Hey guys, welcome back to another video. I am Asa Roy and in this video we are going to learn the part 2 of the fun they had. लास्ट वीडियो में हमने पार्ट 1 कवर किया था जिसमें हमने देखा था कि मार्गी को स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं था। अब हम देखेंगे इसमें कि उसे स्कूल क्यों नहीं पसंद था और आगे की स्टोरी को भी। So Margie always hated school, but now she hated it more than ever. The mechanical teacher had been giving her test after test in geography, and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. सो मार्गी को स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं था, वो हेट करती थी। क्यों? क्योंकि उसने जब ज्योग्राफी का टेस्ट दिया बार बार तो उसके मार्क्स काफ़ी ख़राब आ रहे थे, वर्स एंड वर्स, राइट। कब तक? जब तक उसकी मदर ने वो देखा और उसके सर पे थोड़ी सॉरोफुली होकर के सेकने किया और अपने काउंटी इंस्पेक्टर को बुलवाया। He was a round little man with a red face and a whole box of tools with dials and wires. He smiled at Margie and gave her an apple, then took the teacher apart. So वो कैसा था काउंटी इंस्पेक्टर? काउंटी इंस्पेक्टर गोल सा और छोटा सा आदमी था, मतलब थोड़ा मोटा और छोटा सा, और उसका फेस कैसा था? रेड फेस। उसके पास एक टूल बॉक्स था जिसमें उसके पास डायल्स और वायर्स थे। उसने मार्गी को देखा और वो उस पर देख के थोड़ा सा स्माइल किया एंड उसे एक एप्पल दिया। देन उसने टीचर को अपार्ट यानी कि अलग अलग पार्ट्स में अलग कर दिया उसे जोड़ने के लिए। Margie had hoped he wouldn't know how to put it together again, but he knew how all right, and after an hour or so, there it was again, large and black and ugly with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. तो वो उसने क्या किया, मार्गी के जो मैकेनिकल टीचर थे उसको उसने क्या किया, काउंटी इंस्पेक्टर ने उसे जोड़ दिया। जबकि मार्गी सोचती थी कि वो उसे नहीं जोड़ पाएगा, बट उसने कम ही समय में, मतलब आफ्टर एन आवर एंड सो, उसने उसे जोड़ दिया। एंड क्या किया, वापस से वो रोबोट खड़ा कर दिया। जो मैकेनिकल टीचर था उसका, जो मार्गी उसे कैसे कहती है कि लार्ज, ब्लैक एंड अगली, और उसके में एक स्क्रीन भी था जहाँ पर वो होमवर्क्स वगैरह देते थे। वो ऐसा इसीलिए कहती है लार्ज, ब्लैक, अगली, क्योंकि उसे वो पसंद नहीं था। दैट वॉजंट सो बैड, बट द पार्ट मार्गी हेटेड मोस्ट वॉज द स्लॉट वेयर सी हैड टू पुट होमवर्क एंड द टेस्ट पेपर्स. सी ऑलवेज had to write them out in a punch code they made her learn when she was 6 years old, and the mechanical teacher calculated the marks in no time. ये इतना भी बुरा नहीं था, बट जो पार्ट मार्गी को बिल्कुल पसंद नहीं था वो था स्लॉट। उसमें जो स्लॉट था जहाँ पर उसे अपने होमवर्क्स और टेस्ट पेपर्स को सबमिट करना पड़ता था। तो हमेशा उसे क्या करना होता था, अपने होमवर्क और पेपर को सबमिट करना होता था बाय यूजिंग अ पंच कोड, जो कि उसे कब सिखाया गया था? जब वो 6 ईयर की थी तभी सिखा दिया गया था। और उसे मार्क्स को कैलकुलेट करने में मैकेनिकल टीचर को ज़्यादा समय भी नहीं लगता था। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. He said to her mother, "It's not the little girl's fault, Mrs. Jones. I think the geography sector was geared a little too quick. Those things happen. Sometimes I have slowed it up an average of 10 years. Actually, the overall pattern of her progress is quite satisfactory." And he patted Margie's head again. वहाँ पे इंस्पेक्टर क्या करते हैं, उसे देखकर थोड़ा स्माइल करते हैं, मार्गी के सिर पे पैट करते हैं, मतलब उसे सहलाते हैं। एंड वो कहते हैं उनकी मदर से कि इसमें बच्ची का कोई गलती नहीं है, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि जो ज्योग्राफी का सेक्टर था वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ा दिया गया था या बढ़ गया था, और ऐसी चीज़ें कभी कभी होती हैं। तो उसने क्या किया, उसे 10 ईयर्स के लेवल पर स्लो डाउन कर दिया। एंड एक्चुअली क्या था कि उसका जो प्रोग्रेस था मार्गी का वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री था। सो ही पैटेड हर अगेन. Then Margie was disappointed. She had been hoping they would make the teacher away altogether. They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month because the history sector had blanked out completely. So she said to Tommy, "Why would anyone write about school?" So Margie बिल्कुल disappointed थी। क्यों disappointed थी? क्योंकि उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था कि उसका मैकेनिकल टीचर जुड़ गया। क्योंकि जब लास्ट बार में उसके ब्रदर के मैकेनिकल टीचर को ले गया था तो लगभग 1 मंथ का टाइम लगा था। क्यों? क्योंकि उसका जो हिस्ट्री सेक्टर था उसके ब्रदर का वो पूरा का पूरा खाली था उसके मैकेनिकल टीचर में। तो मार्गी सोच रही थी आखिर क्यों कोई स्कूल के बारे में लिख सकता है, क्योंकि उसे स्कूल से इतना ज़्यादा नफरत था। सो टिल नाउ वी हैव कंप्लीटेड द पार्ट 2। नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट 3 लेकर आएंगे, जहाँ पे हम आगे की स्टोरी को देखेंगे एंड फिनिश कर लेंगे स्टोरी को। आई होप कि आपको यहाँ तक स्टोरी समझ में आई हो, कोई भी डिफ़िकल्टीज आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल पे कमेंट ज़रूर करिएगा इस वीडियो के नीचे। एंड चैनल पे नहीं हो तो उसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक भी करिएगा। थैंक यू सो मच। I love everything. Fire spreading all around me.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's all.